हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मोबाइल ज्ञान एक्सप्रेस। फ्रेंड्स, मेरे पास सैमसंग J2 मॉडल का मोबाइल फ़ोन है और ये ऑन नहीं हो रहा है। अगर आपका मोबाइल फ़ोन बिना किसी रीज़न से ऑफ़ हो जाए और ऑन नहीं हो तो कुछ स्टेप्स को फॉलो करके आप उसको ठीक कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो मेरे बताए हुए स्टेप्स को ध्यान से देखिए इस वीडियो में लास्ट तक। मैं आपको बताऊंगा कि इसको किस तरह से ठीक कर सकते हैं। इसकी बैटरी को रिमूव करने के बाद में आपको एक इसका जो है कार्बन चेक कर लेना है, इसके जो पॉइंट्स होते हैं। और मैं आपको दिखा दूं, इस पे हल्के से कार्बन है, हल्का सा डॉट है यहाँ पे, आपको दिख रहा हो कैमरे में शायद। और बैटरी कनेक्टर पर भी हल्का सा कार्बन है जो कि आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा कैमरे में ठीक से। तो ये एक रीज़न हो सकता है मोबाइल फ़ोन के ऑफ होने का। अब हम इसको मल्टीमीटर से चेक करने वाले हैं दोस्तों। बैटरी को चेक करने के लिए वोल्टेज को आपको 20 वोल्ट पे सेट करना होगा मीटर को। फिर आपको रेड प्रोब को प्लस पे और ब्लैक को माइनस पे रख के चेक करना है। तो आपको 4.04 की रीडिंग दे रहा है दोस्तों। ये फ़ोन ऑन हो जाना चाहिए क्योंकि ये फुल है बैटरी। अब हम इसकी शॉर्टिंग चेक कर लेते हैं। शॉर्टिंग चेक करने के लिए दोस्तों आपको मीटर को कंटिन्यूटी रेंज पे आपको सेट करना होगा, जिसको बीप बजर रेंज भी बोलते हैं। यहाँ पे आपको प्रोब को एक तरफ रखने पे रीडिंग आएगा और दूसरी तरफ नहीं आएगा। दोस्तों ये देखिए, ये सबसे जो पहला पॉइंट है लेफ़्ट साइड में वो प्लस है और ये जो है तीसरे नंबर का जो है ये माइनस है। जब आप रेड प्रोब को प्लस पे और ब्लैक को माइनस पे रखेंगे तो यहाँ पे कोई भी रीडिंग शो नहीं होना चाहिए। और देखिए, कोई रीडिंग शो नहीं हो रहा है। अब हम इसको प्रोब को पलट के रखेंगे तो यहाँ पे 400 से 600 रीडिंग आना चाहिए, जो कि आ रहा है। तो इसका मतलब मोबाइल फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है हार्डवेयर से रिलेटेड। अगर इसमें रीडिंग गलत दिखाता या फिर बीप की साउंड आती तो यहाँ पे आप समझ सकते थे कि इसमें शॉर्टिंग है मोबाइल फ़ोन में। तो अब हम दोस्तों इसका कार्बन सफ़ा करके देखते हैं कि मोबाइल फ़ोन ऑन होता है कि नहीं। तो आपको एक रेज़र ब्लेड ले लेना है, उसको अच्छे से सफ़ा कर लेना है। अगर नया ब्लेड है तो बहुत ही अच्छा है। फिर आपको इसके बैटरी कनेक्टर पे हल्के हल्के स्क्रैच करना है आपको। इससे आपका जो बैटरी कनेक्टर पे अगर कार्बन होगा तो वो जो है साफ़ हो जाता है दोस्तों। बैटरी कनेक्टर को हमने घिसने के बाद में अब हम जो है बैटरी के कार्बन को सफ़ा कर देते हैं दोस्तों इस ब्लेड से। देखिए दोस्तों, इसको जिस प्लस पॉइंट पे जो कार्बन था दोस्तों, हम इस तरह से और प्लस और माइनस दोनों को हम स्क्रैच कर देंगे इस तरह से। स्क्रैच करने के बाद में अब हम इसको ऑन करके देखते हैं कि ये ऑन होता है कि नहीं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने वीडियो को स्किप नहीं किया है, आपको मैंने दिखाया है दोस्तों देखिए, मोबाइल फ़ोन ऑन हो चुका है। इस तरीके से आप दोस्तों बहुत सारे मोबाइल फ़ोन को ठीक कर सकते हैं घर पर ही, बिना किसी रिपेयरिंग की शॉप पे जाए हुए। तो मोबाइल फ़ोन पूरी तरह से दोस्तों ये ऑन हो चुका है। आप भी इस स्टेप्स को फॉलो करके अपने मोबाइल फ़ोन को ऑन कर सकते हैं। बस शर्त यह है कि वो फिज़िकल डैमेज नहीं होना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल वाटर डैमेज या फिर आपके हाथ से गिरा हुआ सेट नहीं होना चाहिए जिससे कि उसमें कोई फ़िज़िकल डैमेज हो जाए। तो ऐसे मोबाइल फ़ोन को आपको मैकेनिक के पास ही लेकर जाना होगा दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, ये मोबाइल फ़ोन प्रॉपर ऑन हो चुका है। अब मैं आपको एक बार फिर से इसकी बैटरी को निकाल के और दोबारा लगा के चेक करा देता हूँ कि देखिए दोस्तों, ये बैटरी बिल्कुल वही है। देखिए, आप देख सकते हैं। और जो इसका मैंने कार्बन सफ़ा किया था वो भी मैं आपको दिखा सकता हूँ। देखिए, इसके प्लस पॉइंट पे आप देख सकते हैं स्क्रैचेस। दोस्तों ये वही बैटरी है, ये मैंने दिखाया है आपको ताकि आपको यकीन हो जाए। अब मैं दोबारा से ऑन करके एक बार और दिखा देता हूँ वीडियो में।
दोस्तों देखिए ये फ़ोन दोबारा से मैंने ऑन करके दिखा दिया है आपको। अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।